आज का दिन बहुत हेक्टिक गया, मैं बताता हूँ। पहले तो 2 मीटिंग थी। फर्स्ट मीटिंग तो मेरे एरिया के पास ही थी, पुनावले में, जो कि बड़े आराम से निपट गई थी। उसके बाद फिर हम लोगों ने खाना पीना खाया, फिर हम लोग गए दूसरी मीटिंग की तरफ। एक्चुअली ये मीटिंग प्लस रैकी थी, क्योंकि यहाँ पे हम लोगों ने करना है शूट। अब रैकी करना बहुत जरूरी होता है यार, क्योंकि तुम्हें पहले लोकेशन से फैमिलियर होना पड़ता है, और साथ ही साथ नोट भी बनाते हैं जैसा हमें चाहिए होता है शूट वाले दिन तक, जिसमें इंक्लूड होता है घास कटी होनी चाहिए, विंडो साफ होनी चाहिए, और जहाँ पेंट की कमी हो वहाँ पेंट होना चाहिए। चलो काम की बात बहुत हो गई, अब व्यू पे ध्यान दो। और अभी हम लोग खड़े हैं शिप के इंजन के पास। और हाँ, ये बस शो केस के लिए नहीं है, अभी भी वर्क करता है। पर यार क्या क्या जो दिखाऊं, बहुत थक गया था मैं तो। बस आज के व्लॉग यहीं खत्म करते हैं। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। बाय बाय।